चलिए आज आप लोग सर्दी खांसी के लिए रामबाण इलाज बतलाते हैं। हम घी पहले से इसमें टहटियाए हुए थे, जो कि इसका छाछ जो होता है उसको निकाल देना है अच्छा से। और देखिए इसी कढ़ाई में जो हम आदि कूच के अच्छा से कद्दूकस करके रखे हुए हैं, उसको इसी में साफ़ करने के बाद जब घी अच्छा से हट जाए तो इसको निकाल कर डाल देना है। अगर घी थोड़ा कम हो तो इसमें घी थोड़ा आप और डाल सकते हैं। नगर अगर आपका घी पहले से इसमें हो तो घी डालना कोई ज़रूर। मेरे पास घी कम है, देखिए छाछ अच्छा से निकाल के इसमें थोड़ा घी हम और ज़्यादा डाल रहे हैं, क्योंकि सर्दी खांसी में घी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होता है। इसको अच्छा से जब अथी हो जाए तो जो कद्दूकस करके हम रखे हुए हैं अदरक, सो आपको पहले देखिए इसको उसी में अच्छा से डाल देना है घी में। और लौंग और इलायची भी हम रखे हुए हैं, और गोल मरीच भी देखिए कद्दूकस जो हम किए थे घी में डाल के अच्छा से चला रहे हैं। इसको कम ताव पर एकदम कम फ्लेम में इसको अच्छा से भूनते रहना है। घी ज़्यादा भी हो जाए तो कोई परेशानी नहीं है, और घी मीडियम में है भी तभी कोई परेशानी। मेरे समझ से घी थोड़ा ज़्यादा हो तो अच्छा बात है। देखिए लौंग और गोल मरीच को अच्छा से कूट के मही दरदरा टाइप के कर लीजिए उसको, जब तक उधर मेरा अदरक अच्छा से भुना रहा है। और देखिए जब अच्छा से मही हो जाए तो इसको क्या करना है, उसी अदरक में जो मैं फ्राई कर रहे हैं भून रहे हैं उसी में इसको भी डाल देना है। देखिए इसको भी डाल के 2-4-5 मिनट तक ले पकाना है। इसके बाद जो हम गुड़ आपको जो दिखलाए थे, इसमें 2 चम्मच हल्दी भी साथ साथ डाल दीजिएगा। देखिए हल्दी डालने से क्या होता है, जो भी बैक्टीरिया होता है सर्दी खांसी में वो सब ख़त्म हो जाता है। तो चलिए देखिए मेरा आदि हल्दी और गुड़ लौंग इलायची का जो भी खदकी है वो आपको बना के हम अच्छा से दिखला रहे हैं। देखिए मेरा हल्दी भी अच्छा से अब पक गया। जब अच्छा से हल्दी पक जाए तो उसमें जो हम आपको गुड़ दिखलाए हैं उसको भी इसमें डाल दीजिए। देखिए गुड़ डाल के आपको दिखला रहे हैं, और इसको कम फ्लेम पर चलाते रहिए। देखिए अपने आप पे गुड़ जो है गल के इसमें मिक्स अच्छा से हो जाएगा। हाँ, अगर आपको हम मेरा खदकी बनाने का तरीका थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। और देखिए इसको खाने में इतना ही स्वादिष्ट लगता है जितना भी दिखने में लग रहा है। और इसको छोटा से छोटा बच्चा भी खा सकता है, क्योंकि इसमें थोड़ा भी अदरखापन नहीं रहता है। यानी मेरा खाने का मतलब हल्दी या आदि का कोई स्वाद विशेष नहीं पता चलता है, क्योंकि इसमें आदि घी इतना पड़ जाता है तो इस स्वाद में भी काफ़ी अच्छा खाने में लगता है। और कितना पुराना खांसी क्यों ना हो, इसे 1 से 2 खुराक खिलाइए आप सुबह शाम, आपका सर्दी खांसी सब बहुत ही अच्छा तरीक़ा से ठीक हो जाएगा। देखिए मेरा अच्छा से एकदम मैं सोच के बाहर निकलने के लिए तैयार है। देखिए बाहर निकल के इसको 1-2 चम्मच सुबह शाम, हो सके दोपहर में भी बच्चा को खिलाइए। खांसी सर्दी